नमस्कार दर्शक बंधु पाणीपाग खबर आपण मानक पुणी थे स्वागत। आसंता 5 दिन जाए राज्यर विभिन्न स्थान में कालबैशाखी संभावना आज 12 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी। तेज दर्शक बंधु कौन रही खबर नहीं तेज जाना बास्ता पूर्व वीडियो को लाइक करने सहित आगू कोई वीडियो देखा चाहते सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाई रखिए। आसंता 5 दिन जाए राज्यर विभिन्न स्थान में कालबैशाखी वर्षा संभावना आज 12 जिला को ऑरेंज वार्निंग जारी कर पाणीपाग केन्द्र। आज मयूरभंज केन्दुझर सुंदरगढ़ झारसुगुड़ा संबलपुर और बलांगीर आदि जिलार विभिन्न स्थान में बिजुली और घड़घड़ी सह वर्षा होगा संभावना रही यही समय पवन बेग घंटा को 40 ରୁ 50 किमी बेगर बहीपे। सेपरी नवरंगपुर नुआपड़ा बरगढ़ झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ और कलाहांडी जिले में प्रबल वर्षार संभावना रही। तेणु यह सब जिला ऑरेंज वार्निंग जारी कर आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र। एसह कंधमाल सोनपुर बौद्ध अनुगुल ढेंकानाल रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी कटक जाजपुर भद्रक बालेश्वर और देवगढ़ जिले में बिजुली घड़घड़ी सह कालबैशाखी वर्षा होगा पूर्वानुमान कर। तेणु यही 13 जिला पाणीपाग केन्द्र येलो वार्निंग जारी कर। कालबैशाखी वर्षा जो राज्य में तापमात्रा विशेष बढ़िब ना बोली पाणीपाग विभाग सूचना देती। तेज दर्शक ये आज लाटेस्ट पाणीपाग अपडेट जहाँ आप जानक पाइले तेज वीडियो को लाइक कर दिंतु और आगू कोई वीडियो देखा चाहते सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाई रखिए जहाँफल आगू पाणीपाग जेकोसी लाटेस्ट अपडेट आसो प्रथम आप निज फोन पाइबे।